everyone. Now, let us look at the numerical problems of flight planning. So, the first numerical is, the scale of an aerial camera photograph is 1 cm is equal to 100 meter. Scale जो हमें given है, वो है 1 cm is equal to 100 meters. This is the scale. It means 1 cm on photograph is equal to 100 meters on the ground. Scale क्या होता है? Photo distance upon ground distance. And photo distance is given as 1 cm and ground is given as 100 meters. इनको हमें ratio के form में लिखने के लिए ये दोनों unit बराबर होनी चाहिए. तो फिर हम 1 cm is equal to 100 cm लिख सकते हैं. अब ये जो रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन के फॉर्म में हो जाएगा 1 upon this इज द स्केल ऑफ द फोटोग्राफ ओके इन द फॉर्म ऑफ रेशियो. नेक्स्ट थिंग विच इज गिवेन इज द फोटोग्राफ साइज इज 20 cm × 20 cm. फोटोग्राफ का साइज जो दिया हुआ है मतलब स्मॉल एल इंटू स्मॉल डब्ल्यू इज गिवेन एज 20 cm × 20 cm. Determine the number of photograph required to cover an area of 100 square kilometer. Third thing that is given is total area, and the total area is given as 100 square kilometer. If the longitudinal overlap is 60%, means PL is given as 60%, that is 0.60, and the side overlap is given as 30%. PW is 30%, that is 0.30. This all the details are given and we have to calculate the total number of photographs. Okay. So the formula is N is equal to A upon A. This is the basic formula. Here the capital A is given as 100 kilometer square and we have to calculate this A. Okay. The value of small a is L into W and the formula of L is equal to 1 minus PL dot S dot L and the formula of W is 1 minus PW dot S dot W. We will put in the values of all the thing. First L is equal to 1 minus PL will be 0.60. S scale है. स्केल की वैल्यू यहाँ पे हम लोगों ने निकाली हुई है रेशियो में. ये जो नीचे वाला पार्ट है डिनोमिनेटर वाला पार्ट वो आप एज इट इज यहाँ पे लिख दो. स्मॉल एल 20 सेंटीमीटर लिख देते हैं हम. जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो इसकी वैल्यू आ रही है 80,000 इन द टर्म्स ऑफ सेंटीमीटर. ओके 800 meters एंड 0.8 kilometers रिस्पेक्टिवली. Now let us calculate W. W is equal to 1 minus PW. PW की वैल्यू 0.30 into S dot small W. So S is 1 minus 0.30. S is 1, 2, 3, 4. Okay? And W is this 20 cm. 20 into किया तो हमारी वैल्यू आती है 140,000 cm. इसको जब हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे इट विल कम 1400 meters एंड इन किलोमीटर इट इज 1.4 kilometer. ओके सो द नेट ग्राउंड एरिया विल बी लाइक ए इज इक्वल टू एल इनटू डब्ल्यू. ओके एंड एल इज 0.8 इनटू डब्ल्यू इज 1.4. ओके सो ए विल बी इक्वल टू 1.12 kilometer square. So the formula of capital N is equal to A upon A. A is given as 100 kilometer square. 1.12. This will be coming as 8.92. That will be equal to 9 photographs. Now, let us look at the numerical number 2.
The scale of an aerial photograph is 1 centimeter is equal to 100 meter. Same. Scale हमें same दिया हुआ है. 1 centimeter is equal to 100 meter. That means 1 upon this in ratio. Okay? This is the scale. 1 centimeter upon 10,000 centimeter. आप इसमें वो सेंटीमीटर सेंटीमीटर कट हो जाएगा तो रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन के फॉर्म में ये वैल्यू आ जाएगी. फोटोग्राफ का जो साइज गिवन है स्मॉल एल इंटू स्मॉल डब्ल्यू 20 सेंटीमीटर इंटू 20 सेंटीमीटर. ओके एरिया इज गिवन इन द टर्म्स ऑफ 10 किलोमीटर इंटू 10 किलोमीटर दैट इज एल वन इंटू एल टू इज 10 किलोमीटर इंटू 10 किलोमीटर. इफ द लॉन्गिट्यूडनल ओवरलैप मीन्स PL is given as 60% that is 0.60. Side overlap 30% that is 0.30. So let us calculate by formula number 2. So first formula will be number of photograph in each strip is given by N1 is equal to L1 1 minus PL S dot L plus 1. L1 की value हमको दी हुई है 10 किलोमीटर. इसको आप सेंटीमीटर्स में चेंज कर दो तो ये वैल्यू हो जाएगी 10 लाइक दिस. ओके एंड 1 माइनस पीएल. पीएल आपको कितना गिवन है 60% गिवन है. पीएल इज इक्वल टू 0.6 हो गया. 1 माइनस 0.6 कर दिया इनटू स्केल की वैल्यू गिवन थी 1 अपॉन 100 मीटर्स. तो 1 अपॉन 100 इनटू 00 दिस विल कन्वर्ट इट इनटू सेंटीमीटर्स. स्केल की वैल्यू लिख दी इनटू 20 क्योंकि फोटोग्राफ का साइज क्या दिया हुआ है स्मॉल एल 20 सेंटीमीटर और स्मॉल डब्ल्यू भी 20 सेंटीमीटर. सारी वैल्यू सेंटीमीटर्स में कर दी और लास्ट में प्लस 1 है फॉर्मूला में. दिस विल कम एज 100 अपॉन 8 प्लस 1 12.5 प्लस 1 दैट इज 13.5 एंड 14. 14 इज द नंबर ऑफ फोटोग्राफ इन ईच स्ट्रिप. N2 क्या है नंबर ऑफ फ्लाइट लाइन रिक्वायर्ड. N2 का फॉर्मूला है हमारा L2 अपॉन 1 माइनस PW डॉट S डॉट W S डॉट W. यहाँ पे भी हमने L2 क्या गिवन था हमें 10 किलोमीटर गिवन था. 10 किलोमीटर से हमने इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दिया. दैट विल कम एज दिस वैल्यू. ओके वी विल पुट अप दिस वैल्यू अपॉन हियर. दिस इज 10 किलोमीटर रिटन इन सेंटीमीटर्स. 1 माइनस 0.3 PW इज 30%. 30% दैट इज वी विल बी रिटन एज दिस 0.3 into this scale value denominator part into 20 plus 1 100 upon 14 plus 1 7.14 plus 1 gives 8.14 that is equal to 9. Hence the number of photograph required will be n is equal to n1 into n2. 14 into 9 is equal to 126 number of photograph. Let us take another example numerical 3. The scale of an aerial photograph is 1 centimeter is equal to 100 meter. 1 centimeter 100 meter. इसको फिर से सेंटीमीटर में कन्वर्ट किया इनटू 100 कर दिया ये स्केल हो गया. द फोटोग्राफ साइज इज 20 सेंटीमीटर इनटू 20 सेंटीमीटर. स्मॉल एल स्मॉल डब्ल्यू दिया हुआ है 20 सेंटीमीटर 20 सेंटीमीटर. डिटरमाइन द नंबर ऑफ फोटोग्राफ रिक्वायर्ड टू कवर एन एरिया ऑफ 8 किलोमीटर इनटू 12.5 किलोमीटर. L1 इज गिवन एज 12.5 किलोमीटर. L2 इज गिवन एज 8 किलोमीटर्स. If the longitudinal lap is 60% 0.6, side lap is 30% 0.3. N1 का फॉर्मूला ये है L1 अपॉन 1 माइनस PL डॉट S डॉट L प्लस 1. N2 का फॉर्मूला है L2 अपॉन 1 माइनस PW डॉट S डॉट W प्लस 1. यहाँ पे रख दिया L1 12.5 किलोमीटर से पहले मीटर में कन्वर्ट किया 1000 से इंटू करके फिर सेंटीमीटर में कन्वर्ट किया 100 से इंटू करके. 1 माइनस PL 0.6 स्केल का डिनोमिनेटर पार्ट लिया 20 सेंटीमीटर ये वैल्यू ली और प्लस 1 ये आया 16.625 दैट इज इक्वेलेंट टू 17. N2 कैलकुलेट करने के लिए L2 L2 8 किलोमीटर है पहले मीटर में कन्वर्ट किया फिर सेंटीमीटर में. 1 माइनस 0.3 स्केल दिस 20 सेंटीमीटर ये W है स्मॉल W. ओके प्लस 1 6.714 आया दैट इज इक्वेलेंट टू 7. नंबर ऑफ फोटोग्राफ हो जाएगी N1 इंटू N2 17 इंटू 7 दैट विल बी इक्वल टू 119. सो दिस इज डन फॉर द न्यूमेरिकल पार्ट ऑफ द फ्लाइट प्लानिंग. थैंक यू क्लास.